हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम, दिस इज़ अप टू यू नेटवर्क। दोस्तों, आज हम आपको ऐसे फैक्ट्स बताने वाले हैं जो या तो आप अपनी हंसी नहीं रोक पाओगे और या फिर दंग रह जाओगे। तो चलिए बगैर वक्त ज़ाया किए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फैक्ट नंबर 1। दोस्तों, मैकडोनल्ड्स एक ऐसी ब्रांड है जो दुनिया के तमाम बराज़मों में मौजूद है सिवाय अंटार्कटिका के। फैक्ट नंबर 2। दोस्तों, मछलियों के बारे में तो आपने बहुत सुना भी होगा और पढ़ा भी होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि मछली कफ भी करती है, यानी मछली कांसती है? जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल मछली कांसती है। फैक्ट नंबर 3। गर्मी का मौसम हो, ऊपर से सख्त धूप और जिस्म पे पसीना, लेकिन एक चीज़ ऐसी है जो इससे भी ज़्यादा परेशान कर देने वाली है और वो है मच्छर। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि मस्कीटो यानी कि मच्छर उन लोगों की तरफ ज़्यादा माइल हो जाता है जिन्होंने अभी अभी बनाना यानी केला खाया हो? जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। फैक्ट नंबर 4। दोस्तों, जो जानवर अंडे देते हैं उसकी बेली बटन यानी कि नाक नहीं होता। फैक्ट नंबर 5। कैमल यानी कि ऊंट, इसके आंख में 3 आई लीड्स होते हैं। फैक्ट नंबर 6। कैट यानी कि बिल्ली, दोस्तों बिल्ली में 100 वोकल कॉर्ड्स होते हैं। फैक्ट नंबर 7। बुल फ्रॉग, ये एक तरह की मेंढक है जो कभी नहीं सोती, इट डज नॉट स्लीप। फैक्ट नंबर 8। स्नेल यानी कि गूंगा, इसके बारे में तो आप सब जानते ही होंगे, लेकिन शायद आप ये नहीं जानते कि ये सांस कहाँ से लेती है। तो मैं बताता हूँ दोस्तों, ये फुट्स यानी कि अपने पैरों से सांस लेती है। फैक्ट नंबर 9। दोस्तों, ये फैक्ट वाकई में हैरान कर देने वाला है जब आप जान जाओगे कि हमारा ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम, जिसे हम गर्दशी निज़ाम कहते हैं, साइंसदानों का मानना है कि इसको अगर फ्लैट बना दिया जाए तो ये 60,000 मील से भी ज़्यादा लंबा है, जो रगों और शरियानों पर मुश्तमिल होता है। और जब हम बाले हो जाते हैं तो हमारा जिस्म ऑलमोस्ट 1 लाख मील खून की नालियों का घर बन चुका होता है। फैक्ट नंबर 10। दोस्तों, रूबिक क्यूब के बनाने वाले को खुद 1 महीना लगा था इस क्यूब को सॉल्व करने में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और इनमें से जो फैक्ट आपको अच्छा लगा हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपनी राय का इजहार कीजिए। और मज़ीद ऐसे वीडियोज़ के लिए हमारी चैनल अप टू यू नेटवर्क को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।